हेलो अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम उमैर है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने स्वैप एक्सचेंजेस के साथ जो वॉलेट कनेक्ट करने हैं वो कौन से हैं और उनमें फ़ंड्स कैसे ट्रांसफ़र करेंगे। आपको पैनकेकस्वैप और यूनिस्वैप जैसे एक्सचेंजेस के लिए बेसिकली वॉलेट्स जो चाहिए वो हैं ट्रस्ट वॉलेट या मेटामास्क। अगर तो आप डेस्कटॉप ट्रेडर हैं, आप डेस्कटॉप पे ट्रेडिंग करते हैं, अपने सिस्टम पे या अपने कंप्यूटर पे ट्रेडिंग करते हैं, देन मेटामास्क इज़ अ गुड ऑप्शन। पर अगर आप फ़ोन ट्रेडर हैं, आप फ़ोन पे ज़्यादातर ट्रेडिंग करते हैं, तो देन यू कैन गो विद ट्रस्ट वॉलेट। दैट वुड बी टॉप ऑफ द लिस्ट फॉर द फ़ोन। सो लेट्स मूव फॉरवर्ड। बेसिकली ट्रस्ट वॉलेट का इंटरफेस कुछ ऐसा है जो कि बिल्कुल सिंपल इंटरफेस है। यहाँ पे आपको स्मार्ट चेन में बीएनबी चाहिए स्वैपिंग के लिए। आप स्मार्ट चेन पे टैप किया और यहाँ पे हम रिसीव में गए, जहाँ पे आपका एड्रेस आ गया, आपके वॉलेट का एड्रेस। आपको ये कॉपी करना है यहाँ से, जो कि बिल्कुल यहाँ पे नीचे ऑप्शन है। आपने कॉपी कर लिया, देन यू कैन बैक टू योर बाइनेंस। हम यहाँ पे आ गए, ये होम इस तरह से शो होगा आपको, ये होम स्क्रीन बाइनेंस की। यहाँ पे हम बॉटम राइट कॉर्नर में वॉलेट्स में आएंगे, देन वी विल स्पॉट बीएनबी। ओके, इट इज़ स्पॉटेड। ये हमने बीएनबी पे टैप किया, क्योंकि हमने बीएनबी को विड्रॉ करना है तो हम इसको विड्रॉल पे टैप करेंगे। और मैं यहाँ पे अपने वॉलेट का एड्रेस पुट कर दूँगा। ये मैंने एड्रेस पेस्ट कर दिया, उसने नेटवर्क को ऑटो डिटेक्ट कर लिया है, क्योंकि BEP20 जो है वो BSC का नेटवर्क होता है। अगर ये ऑटो डिटेक्ट नहीं करेगा तो आपने यहाँ से BEP20 BSC को कंफर्म कर देना है। देन आपने यहाँ पे अमाउंट मेंशन कर देनी है जितने आपको BNB चाहिए। फॉर एग्जाम्पल 1 BNB आपने ट्रांसफ़र करना है। जस्ट मेंशन द स्पेसिफिक अमाउंट, देन टैप विड्रॉल। आप जैसे ही विड्रॉल पे टैप करेंगे, आपको कुछ बल्कि 2 कंफर्मेशन कोड्स मेंशन करना पड़ेंगे। एक SMS के थ्रू आएगा आपके पास और एक ईमेल के थ्रू। जस्ट पुट दोज कोड्स एंड आप प्रोसीड करेंगे तो वो जो है रिक्वेस्ट अप्रूवल के लिए चली जाएगी, और विद इन 1 और 2 मिनट आपके जो फंड्स हैं वो बाइनेंस वॉलेट से आपके ट्रस्ट वॉलेट में यहाँ पे शो होना शुरू कर देंगे, बिल्कुल यहाँ। सो it's a very simple process. Hope you'll get information about transferring the funds. Thank you.